क्या 2026 में सच में दुनिया खत्म होने वाली है? क्योंकि बिल गेट्स की हरकत को देखते हुए तो ऐसा ही लग रहा है। तो इन्फिनाइट फैक्ट्स को सब्सक्राइब करके समझो कि आपके एरिया में भी 2-3 दिन पहले बहुत बारिश हुई होगी और ये लगभग बिन मौसम की बरसात थी, जो कि किसी नेचुरल वजह से नहीं बल्कि आर्टिफिशियली कराई गई। इसके पीछे थी बिल गेट्स की स्कोपेक्स कंपनी, जो कि जियो इंजीनियरिंग के नाम पे ग्लोबल वार्मिंग कम करने के लिए आर्टिफिशियल रेन कराती है। इस बारिश के लिए इन्होंने हवा में अपने प्लेन्स और जेट्स की मदद से कैल्शियम कार्बोनेट और एरोसोल केमिकल निकलवाया था, जो कि कुछ दिनों पहले आपने भी देखा होगा। कैल्शियम कार्बोनेट से तो फिर भी इतना नुकसान नहीं है, लेकिन बारिश कराने के लिए जिस एरोसोल केमिकल का इस्तेमाल किया गया है वो केमिकल स्ट्रेटोस्फेयर में जाके ओजोन लेयर डिप्लीशन का कारण बनता है। कमेंट्स में बताओ कि बिल गेट्स को इस बारिश की परमिशन दी तो दी किसने?